हे गाइस, इट्स मी चीकू। आप देख रहे हैं टेक एंड साइंस। गाइस, आज मैं आपके लिए बूट के और एक बेहतरीन प्रोडक्ट लेकर आया हूं जिसका नाम है स्टोन 260। सो गाइस, इसको आज हम अनबॉक्स करेंगे और इसका रिव्यू करेंगे और साथ ही साथ इसका साउंड टेस्ट भी करेंगे। तो बिना टाइम गवाए चलिए फटाफट शुरू करते हैं। गाइस, हमें बॉक्स के ऊपर पहले यहाँ पे बूट का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा और नीचे आपको बूट का लोगो देखने को मिल जाएगा और उसके साथ यहाँ पर लिखा है स्टोन ब्लूटूथ स्पीकर 260 और यहाँ पर आपको बूट का स्लोगन देखने को मिल जाएगा जो कि है बी लाउडर बी फंकियर। और ये जो है बूट का स्पीकर स्टोन 260, यहाँ आपको सार कार्तिक आर्यन का फोटो देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर उनका सिग्नेचर। और इसके दोनों साइड में आपको बूट का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा और ऊपर की साइड में यहाँ आपको पैकिंग कंटेंट्स और बूट का जो सोशल मीडिया हैंडल्स वो सारे देखने को मिल जाएगा। नीचे की साइड आपको काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे इस प्रोडक्ट का प्राइस भी लिखा है जो कि है 2490 रुपीज़। और पीछे की साइड यहाँ पे आपको प्रोडक्ट का जितने सारे फीचर्स है वो सारे देखने को मिल जाएगा। हमारा जो पहला फीचर है #स्प्लैश जो कि है IPX5 वाटर रेजिस्टेंस का। और नेक्स्ट है हमारा #फ्लॉन्ट, यहाँ पर लिखा है फंकियर देन फंकी। और आपको नीचे #मूव देखने को मिल जाएगा जो कि ब्लूटूथ का एक लेटेस्ट वर्जन है, ब्लूटूथ 5.0। और उसके साथ आपको SD कार्ड स्लॉट भी देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट है #हाइक हुक इट विथ स्टार विनर। नेक्स्ट है #प्ले जो कि है पोर्टेबल साउंड 4 वाट का और वो पावरफुल भी है। नेक्स्ट है #एडवेंचर रॉस्ट एंड लाइट वेट। सो गाइस, अब टाइम आ गया है इसको अनबॉक्स करने का, तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो गाइस, इस बॉक्स के अंदर हमको बूट का जो स्टोन 260 वो देखने को मिल जाता है एक हुक के साथ। और उसके साथ हमको 1 ईयर का वारंटी कार्ड भी देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ हमको बूट का एक मैनुअल बुक भी देखने को मिल जाता है और एक USB केबल भी देखने को मिल जाता है। तो गाइस, ये स्पीकर का जो ऊपर का कोटिंग है वो कपड़े का है, ये IPX5 वाटर रेजिस्टेंस है। और नीचे आपको बूट का एक 3D ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा जो कि काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। और इसका पीछे की साइड बूट का ब्रांडिंग के साथ यहाँ पे आपको मॉडल भी देखने को मिल जाएगा स्टोन 260। और उसके साथ नीचे लिखा है पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर, इनपुट है 5 वोल्ट और 1 एम्पियर। साइड में आपको 4 बटन देखने को मिल जाएगा और ऊपर के साइड आपको एक हुक देखने को मिल जाएगा और नीचे की साइड आपको चार्जिंग पोर्ट और SD कार्ड स्लॉट देखने को मिल जाएगा। और गाइस, यहाँ पे आपको एक माइक भी देखने को मिल जाएगा। गाइस, यहाँ पर जो पहला बटन है उसके साथ आप आपकी म्यूज़िक को प्ले और पॉज कर सकते हो और उसके साथ कॉल का आंसर भी कर सकते हो। और उसका नीचे जो बटन है उसके साथ आप वॉल्यूम को बढ़ा सकते हो और नेक्स्ट ट्रैक को भी जा सकते हो। और उसके नीचे जो बटन है उसके साथ आप वॉल्यूम को माइनस कर सकते हो और लास्ट ट्रैक को जा सकते हो। और यहाँ पर जो नीचे का बटन है उसके साथ आप स्पीकर को ऑन और ऑफ कर सकते हो और उसके साथ SD कार्ड मोड भी ऑन कर सकते हो। और गाइस, यहाँ पर एक LED इंडिकेटर है जो कि दिखाई नहीं दे रहा है, वो अंदर है। इसको ऑन करने के लिए ये जो नीचे का बटन है उस समय के लिए इसे दबा के रखना है
ओके, दबा के रखने के बाद यहाँ पर आपको एलईडी इंडिकेट कर देगा कि आपकी जो स्पीकर है वो ऑन हो चुका है। अभी मैं इसको ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कर दूंगा। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है बूट स्टोन 260 कनेक्टिंग हो रहा है। ओके, कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस कमेंट करके बताओ कि आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा। ये प्रोडक्ट आपको अमेजन, फ्लिपकार्ट और बूट का ऑफिशियल वेबसाइट तीनों पे देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसको खरीदना चाहते हो तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, वहाँ पर जाके चेक कर लो। अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, पास में बेल आइकन है उसको दबा देना ताकि मेरा जितने भी नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंच जाएगा। तो गाइस रहता हूँ, बाय बाय।